हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका सरकारी रिजल्ट एंड एग्ज़ाम में। दोस्तों, जेओए आईटी 817 का बहुचर्चित मामले के बारे में एक गुड न्यूज़ आई है, एक अच्छी खबर आई है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन बजाकर नोटिफिकेशन ऑन कर ले और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, क्योंकि इस वीडियो को लाइक करना बनता है। बहुत मेहनत कर रहे थे आप लोग। जेओए आईटी 817 की जो कैंडिडेट्स है, स्टे लगने के बाद टाइपिंग पे दिन रात मेहनत कर रहे थे इस स्टे को हटाने के लिए और इन पोस्टों को मतलब बरकरार रखने के लिए। फिलहाल कोर्ट की जजमेंट के बाद अब स्टे हट चुका है और टाइपिंग बहाल करने की नोटिफिकेशन भी आ चुकी है, जिसको बेसब्री से हम लोग इंतजार कर रहे थे। सबसे पहले तो बधाई है उन सभी कैंडिडेट्स को, उन सभी लोगों को जिन्होंने इसके लिए दिन रात प्रयास किए और अपनी आवाज़ बुलंद की सरकार और बोर्ड तक। ठीक है, तो आइए पढ़ते हैं इस नोटिफिकेशन को। अभी आज ही 12 तारीख को ये नोटिफिकेशन जारी हुई है। इट इज़ फॉर इंफॉर्मेशन ऑफ all concerned that consequent upon the judgment passed by Honorable High Court Himachal Pradesh in CWP जो भी है connected matter, the typing skill test postponed by this office order dated 26 August 2021 for the post of junior assistant IT post code 817 is rescheduled as per dates mentioned below। जो जितने बच्चों का टेस्ट रह चुका था, जिस जिस तारीख को टेस्ट होना था, ये स्टे से पहले उसकी नई डेट्स आई है। तो आइए जान लेते हैं, देख लीजिएगा आपका कब होना था। तो आपकी नई डेट्स को देख लीजिएगा, आप इसको बोर्ड की नोटिफिकेशन से डाउनलोड भी कर सकते हैं वेबसाइट से नोटिफिकेशन को। तो जिसका 27 अगस्त को होना होना था, उसका अब 1 फरवरी 2022 को होगा। ठीक है, जिसका 28 अगस्त को होना था उसका 2 फरवरी को होगा। जिसका 31 अगस्त को होना उसका 3 को होगा। जिसका 1 सितंबर को होना था उसका 4 को होगा। जिसका 2 सितंबर को होना था उसका 5 को होगा। जिसका 3 को होना था उसका 7 फरवरी को होगा। और जिसका 4 सितंबर को होना था उसका 8 फरवरी को होगा। जिसका 5 सितंबर को होना था उसका 9 फरवरी को होगा। जिसका 6 सितंबर को होना था उसका 10 फरवरी को होगा। और जिसका 7 सितंबर को होना था उसका 11 फरवरी को होगा। जिसका 8 को होना था उसका 14 फरवरी को होगा। जिसका 9 सितंबर 2021 को होना था उसका 15 फरवरी को होगा। जिसका 10 को होना था उसका 17 को होगा। जिसका 13 को होना था उसका 18 को होगा। जिसका 14 को होना था उसका 19 को होगा। जिसका 15 को होना था उसका 21 को होगा। जिसका 16 को होना था उसका 22 को होगा। अब जिसका 17 अगस्त सितंबर को 2021 को होना था उसका 23 को होगा, 23 फरवरी 2022 को। जिसका अंतिम यानी कि लास्ट डे होना था 18 सितंबर 2021 को, उसका होगा 24 नवंबर 2021 को। यानी कि आने वाले फरवरी महीने में ये डेट्स निकाली गई हैं। अब देख लीजिएगा, आप 12-13 तारीख तो हो ही गई है, 10-12-14 दिन सबके पास पड़े हैं। तो तैयारी शुरू कर दीजिएगा। अगर जो अभी इस इंतजार में बैठे थे कि पता नहीं कब डेट्स होंगे, तो तैयारी जिसने ढील बरती हुई थी, अब उसको कस लीजिएगा और तैयारी शुरू कर दीजिएगा, क्योंकि डेट्स निकल चुकी हैं। तो चलिए, इस छोटी सी इन्फॉर्मेशन के साथ मैं अलविदा लेता हूँ आपसे। मिलेंगे अगली वीडियो में। वीडियो को लाइक करना ना भूलें।